अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम यहाँ पे देखेंगे जो टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर होता है उसमें हम पैराग्राफ्स कैसे ऐड करते हैं। एक तो उसमें इनबिल्ट पैराग्राफ्स होते हैं, 10-15 होते हैं। और अगर हमको कुछ और पैराग्राफ्स इसमें ऐड करें तो वो कैसे करते हैं, चलिए देखते हैं। मेरे पास टाइपिंग मास्टर प्रो है, ये सॉफ्टवेयर है मेरे पास। इसको हम ओपन करेंगे। देखो यहाँ पे एक ऐड ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे देखिए ऐड ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। हाँ, मगर आपको पैराग्राफ्स पहले सेव होनी चाहिए, लैपटॉप में आपको सेव होनी चाहिए पैराग्राफ्स, तभी आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे। तो वो सेव कैसे करते हैं, उसका एक्सटेंशन कैसे हम देते हैं, चलिए देखते हैं। पहले हम आप कोई भी पैराग्राफ इंटरनेट से उठाओगे और वहाँ से कॉपी करोगे, पेस्ट करोगे, सेव रखोगे, तो यहाँ से फिर ऐड करोगे। देखते हैं हम कैसे करेंगे। हम क्रोम में जाएंगे, यहाँ से पैराग्राफ लाएंगे इंटरनेट से। देखो मैंने यहाँ पे ऐसे टाइप किया है ऑन क्लाइमेटिक चेंज पे, तो ये निकला है। यहाँ से हम कॉपी करेंगे। देखो कॉपी किया, कॉपी किया, हो गया कॉपी। फिर आपको क्या करना है, आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करना है। यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है मेरे पास, इसको ओपन करना है और कॉपी करके यहाँ पे फिर पेस्ट करना है। पेस्ट किया, हो गया पेस्ट। ठीक है, अब यहाँ पे सेव रखना है, मगर एज ए टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आपको ये सेव रखना है। देखिए सेव करेंगे, फाइल सेव, इसमें हम नाम रखेंगे 222, रखेंगे 222। और जो यहाँ पे सेव एज टाइप वर्ड डॉक्यूमेंट, इसको आपको चेंज करना है, इसको आपको एज ए प्लेन टेक्स्ट सेव करना है, तभी वहाँ पे आप ऐड करोगे और वहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। एज ए प्लेन टेक्स्ट आपको ये सेव रखना है। हो गया आपको ये लैपटॉप में सेव। ठीक है, अब आप आराम से वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हो टाइपिंग मास्टर में। देखिए हम ऐड करेंगे वहाँ पे, टाइपिंग मास्टर को ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पे एक ऐड ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे फाइल नेम, उसका नेम देना है, 22 हमने रखा है सेव। आ गया 222.txt, इसको ओपन करना है। पहले इस जो हमने वर्ड का डॉक्यूमेंट है इसको क्लोज करना है, तभी ये ओपन हो जाएगा वहाँ पे। देखो ऐड करना है 222.txt, अभी ओपन हो जाएगा यहाँ पे। हो गया ओपन 222, इधर आ गया थर्ड, इसको हम ओपन करेंगे। देखो यहाँ पे आ गया। अब आराम से आप ये प्रैक्टिस कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी शायद 80+ पैराग्राफ्स हैं इसमें, तो देखिए ऑलरेडी मैंने सेव रखे हैं, तो मैं उन्हीं पे प्रैक्टिस करता हूँ ज़्यादा। देखिए पैराग्राफ्स और ये पैराग्राफ्स मैंने इसमें ऐड किए हैं ऑलरेडी, ये वाले, ये 10-15, और LP के नाम से भी रखे हैं मैंने इसमें, देखो। और JA के नाम किसे रखा है, देखो। और SSC 1 2 3 इसके नाम से भी मैंने इसमें रखे। तो इस तरह हम इसमें पैराग्राफ्स ऐड कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। थैंक यू वेरी